पापा, पापा जी, आप मेरी कैंची वाली पेंटिंग को काट क्यों रहे हो? मम्मी देखो ना, मैंने इतनी मेहनत से पेंटिंग बन। ओह बिटिया, मैं इसे काट नहीं रहा हूं। मैं तो बस इसे फ्रेम में फिट करने के लिए थोड़ा छोटा कर रहा था ताकि तुम्हारी पेंटिंग दीवार पर लग सके। सच अरे पापा जी, मेरी पेंटिंग सच में दीवार पर लगेगी या हाँ, बिल्कुल। सब लोग देखेंगे कि मेरी बिटिया कितनी बड़ी आर्टिस्ट है।